कभी नहीं सुधरोगे। ये उम्र सुधरने की नहीं, बिगड़ने की है। इतना भी मत बिगड़ो कि सुधरना मुश्किल हो जाए। मुश्किल तो ये है कि मैं भी ठीक तरह से बिगड़ा भी नहीं और तुम्हें सुधारना शुरू कर दिया। अगर किसी चीज की लत पड़ जाए तो वो लत आदमी की पहचान बन जाए। पहचान ही तो बनानी ना साहब। चाहे वो रास्ता गलत ही क्यों। रास्ते की परवाह करूंगा तो मंजिल बुरा मान जाएगी।